दोस्तों इस वीडियो को आप जरा गौर से देखिए। यह कुत्ता बुरी तरह से इस लोहे की रॉड में फंस गया है, जो देखने में काफी दर्दनाक है। आप सोचिए इस कुत्ते को कितनी तकलीफ हो रही होगी। यह मासूम कुत्ता निकलने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन निकल नहीं पाता है। जब एनिमल रेस्क्यू टीम को इसके फंसे होने की खबर मिली तो इसे बचाने के लिए तुरंत आ गए और उसे अपने साथ ले गए। वहाँ पर उसके घायल अंगों का बहुत ही सावधानी से इलाज किया गया और इसके घाव पर पट्टी कर दी और इसे पूरी तरह से ठीक कर दिया। रेस्क्यू टीम के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।